ଚାଲନ୍ତୁ ପିଲାମାନେ ଆଜି ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା ଅନୁସାରେ ଆନ୍ସର କିଛି ପ୍ରଶ୍ନ ଉତ୍ତର ଦେଖିବା। ତ ପିଲାମାନେ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ଦେଖନ୍ତୁ କାହିଁକିନା ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏ ଭିଡ଼ିଓଟି ବହୁତ ଜରୁରୀ, ତ ଆପଣମାନେ ଟିକେ ଧ୍ୟାନ ସହିତ ଦେଖନ୍ତୁ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ପିଲାମାନେ ଯଦି ଆପଣ ମ୍ୟାଥରେ କୌଣସି ନା କୌଣସି କିଛି ଡାଉଟ୍ ରହିଯାଉଛି, ତାହେଲେ ଆପଣ ସେ ଡାଉଟ୍ କ'ଣ କରିବେ ନା ମୋତେ ପଚାରି ପାରିବେ। ତ କେମିତି ପଚାରିବେ ନା ଆପଣମାନେ ସ୍କ୍ରିନ୍ରେ ଗୋଟେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ନମ୍ବର ଦେଖାଉ, ତ ସେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ନମ୍ବରରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେଉଁ ବିଷୟରେ କ'ଣ ଡାଉଟ୍ ଅଛି ଆପଣ ମୋତେ ଜଣାଇ ପାରିବେ, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ଡାଉଟ୍ ନିଶ୍ଚୟ କ୍ଲିୟର୍ କରିବି। ତେବେ ଚାଲନ୍ତୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ। ମୁଁ ରୋଶନ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ଆପଣମାନଙ୍କ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମ୍ୟାଥନ୍ ମାଇଣ୍ଡକୁ। ଯାଇନାହାନ୍ତି, ଚାଲନ୍ତୁ ଜଲ୍ଦି। ଚାଲନ୍ତୁ ପିଲାମାନେ ଏବେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା ଅନୁଶନୀ 1C ର ଆଉ କିଛିଟା ପ୍ରଶ୍ନ ଉତ୍ତର କରିବା। ତ ପିଲାମାନେ ଆମେ ଆଗରୁ ଅନୁଶନୀ 1C ର 1 ନମ୍ବର ଟୁ 5 ନମ୍ବର ଯାଏ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର୍ କରିଛନ୍ତି। ଯଦି ଦେଖିନାହାନ୍ତି ଆପଣମାନେ ସେ ଭିଡ଼ିଓ, ତାହେଲେ ଆପଣ ମୋର ଏଠି ଆଇ ଆଇକନ୍ କ୍ଲିକ୍ କରିକି ଦେଖିପାରିବେ। ଏବଂ ଏଇଟା ହେଉଛି କେଉଁ ଅନୁଶନୀ ନା ଅନୁଶନୀ 1C, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ଅନୁଶନୀ 1C ରେ ଏବେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା ଆଉ କିଛିଟା ପ୍ରଶ୍ନ ଉତ୍ତର କରିବା। କ'ଣ ପ୍ରଶ୍ନ ଦେଖିଦିଅନ୍ତୁ, ଏବେ 6 ନମ୍ବର କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆଉ କହୁଛି ଥର୍ମ କୋଶ୍ଚିନ୍ କ'ଣ ଲେଖା ହେଇଛି, 2ଟି ସଂଖ୍ୟାର ସମଷ୍ଟି ସେମାନଙ୍କ ବିୟୋଗ ଫଳର 4 ଗୁଣ, ଏବଂ ସଂଖ୍ୟା 2ଟିର ଯୋଗଫଳ ଯଦି 8 ହୁଏ ତେବେ ସଂଖ୍ୟା 2ଟି କେତେ। ତ ପିଲାମାନେ ଯେହେତୁ ସଂଖ୍ୟା 2ଟି ପଚାରିଛି, ତାହେଲେ ଏଠି ଆମେ ସଂଖ୍ୟା 2ଟି ନେବାକୁ ପଡ଼ିବ। କ'ଣ ନେବା, ମନେକର ସଂଖ୍ୟା 2ଟି ହେଉଛି କ'ଣ ନା ଏକ୍ସ ଓ ୱାଇ, ତାହେଲେ ଲେଖନ୍ତୁ ଏଠି ନା ମନେକର ସଂଖ୍ୟା 2ଟି ଏକ୍ସ ଓ ୱାଇ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାହେଲେ ପ୍ରଶ୍ନ ବୁଝିବା, ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁସାରେ ଲେଖିବା। ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁସାରେ କହିଲେ ସଂଖ୍ୟା 2ର ସମଷ୍ଟି, ପ୍ରଥମେ ଲେଖିବା 2ଟି ସଂଖ୍ୟାର ସମଷ୍ଟି ମାନେ କ'ଣ ନା ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ, ସେମାନଙ୍କର ବିୟୋଗ ଫଳର 4 ଗୁଣ ହୁଏ। ତାହେଲେ ସେମାନଙ୍କ ବିୟୋଗ ଫଳ କେତେ ହବ ନା ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ୱାଇ ର 4 ଗୁଣ, ମାନେ କ'ଣ ନା 4ରେ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିବ। ତାହେଲେ ଏଇଟା କେତେ ହେଇଯିବ ଦେଖିଲେ ନା ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ ହବ ନା 4x-4y। ତାହେଲେ କ'ଣ ହବ ଦେଖିଲେ ନା 4x-4y ଅଛି, ମୁଁ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇକି ସେପଟୁ ନେବି, ତାହେଲେ କ'ଣ ହେଇଯିବ ନା 4x-4y, ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ ଅଛି ସେପଟୁ ଗଲେ କ'ଣ ହେଇଯିବ ନା -x-y ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0, ମାନେ ବାମ ପଟେ ଯେଉଁଟା ଥିଲା ତାକୁ ମୁଁ ଡାହାଣ ପଟକୁ ନେଇଗଲି, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ସାଇନ୍ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଗଲା -x-y, ତାହେଲେ ଏଇଟା କେତେ ହେଇଗଲା ଇକ୍ୱେସନ୍ ଦେଖିଲେ ନା 4x-x କେତେ 3x-y ଆଉ -4y କେତେ ହେଇଗଲା ନା -5y ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0, ଆକୁ ଇକ୍ୱେସନ୍ 1 ଦେଇଦେବେ। ତାପରେ ସେମିତି କ'ଣ କରିବା, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କି ଯିବା, ମାନେ ନେକ୍ସଟ ପାର୍ଟଟା ଲେଖିବା ଏଠି କ'ଣ ନା ପୁନଶ୍ଚ ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁସାରେ କ'ଣ ଲେଖିବା, ପୁନଶ୍ଚ ପ୍ରଶ୍ନ ଅନୁସାରେ ନା କହିଲେ ସଂଖ୍ୟା 2ର ଯୋଗଫଳ 8। ତ ସଂଖ୍ୟା 2ଟା ହେଉଛି ଏକ୍ସ ଓ ୱାଇ, ତାହେଲେ ଯୋଗଫଳ ମାନେ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ ହେଉଛି କେତେ ନା 8, ଏଇଟା ହେଇଗଲା ଇକ୍ୱେସନ୍ 2। ତ ଏବେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା ଅପସନ୍ ପ୍ରଣାଳୀ ବ୍ୟବହାର କରିବା। ତାହେଲେ ଦେଖିଲେ ଏଇଠି 3x ଅଛି, -5y ଅଛି, ଏଠି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ 8 ଅଛି। ଦେଖିଲେ ଏଠି -5y ଅଛି, ମୁଁ ଏଠି ୱାଇ ଅଛି, ମୁଁ ଯଦି ଏଠି 5 ଗୁଣି ଦେବି ତାହେଲେ ଏଇଟା ହେଇଯିବ କେତେ ନା 5y, ତାହେଲେ +5y -5 କ୍ୟାନସଲ୍ ହେଇଯିବ। ତାହେଲେ ଆମେ ଏଠି କ'ଣ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିବା ନା ଇକ୍ୱେସନ୍ 1ରେ ନା 1 × ଇକ୍ୱେସନ୍ 1। ତ ଇକ୍ୱେସନ୍ 1 ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କଲେ କ'ଣ, ଯାହା ଅଛି ସେୟା ରଖିଦେବା, 3x-5y ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାପରେ ସେମିତି କ'ଣ କରିବା ନା ଇକ୍ୱେସନ୍ 2ରେ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିବା କେତେ 5 × ଇକ୍ୱେସନ୍ 2। ତ 5 ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କଲେ କେତେ ହେଇଯିବ ଦେଖିଲେ 5x+5y ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ, ଏଇଥିରେ 5 ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରିବା ତାହେଲେ 8 ହେଇଯିବ କେତେ 40, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାହେଲେ ଦେଖିଲେ ଇକ୍ୱେସନ୍ ଏବେ 1 ଆଉ 2କୁ ଆମେ କ'ଣ କଲେ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ କରି ଲେଖିଲେ, ତାକୁ ମୁଁ ଦେଇଦେଉଛି ଇକ୍ୱେସନ୍ 3, ଆକୁ ଦେଇଦେଉଛି ଇକ୍ୱେସନ୍ 4, ଠିକ୍ ଅଛି। ଏବେ କ'ଣ କରିବା ନା ଇକ୍ୱେସନ୍ 1 ଆଉ 2ରୁ ଯେଉଁଟା ପାଇଲେ ଇକ୍ୱେସନ୍ 3, 4, ସେଥିରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ଅପସାରଣ କରିବା। ତ କେମିତି ଅପସାରଣ କରିବା ଦେଖନ୍ତୁ, -5y+5y ଅଛି ତାହେଲେ ଆମେ କଟିଯିବ, ତାହେଲେ ଆମେ କ'ଣ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଯୋଗ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତାହେଲେ ଲେଖିବା କ'ଣ ନା ଯୋଗ କଲେ, ଠିକ୍ ଅଛି, ତାହେଲେ ଯୋଗ କଲେ କ'ଣ ହବ ଦେଖିଲେ ନା 5x-3x ମିଶିଲେ ହେଇଯିବ କେତେ 8x-5y+5y କ୍ୟାନସଲ୍ ହେଇଗଲା, ଆଉ 0 40 ମିଶିଲେ କେତେ ନା 40, ତାହେଲେ ଏଇଟା ହେଇଯିବ କେତେ ନା x=40/8, ତ କ୍ୟାନସଲ୍ ହେଲେ ହେଇଯିବ କେତେ। ତାହେଲେ ଏବେ କ'ଣ କରିବା ନା ଯେଉଁ ଏକ୍ସର ମାନ ବାହାରିଲା ତାକୁ ନେଇ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା ଇକ୍ୱେସନ୍ 1 କିମ୍ବା 2ରେ ପ୍ରୟୋଗ କରିବା। ତାହେଲେ ମୁଁ ଏଠି କ'ଣ କରିବି ନା ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟକୁ ଇକ୍ୱେସନ୍ 1ରେ ପ୍ରୟୋଗ କଲେ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାହେଲେ ଇକ୍ୱେସନ୍ 1ଟା କେତେ ଦେଖିଲେ ନା 3x-5y ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0, ଠିକ୍ ଅଛି। ତାହେଲେ ଆମେ ଏଠି କାହାର ମୂଲ୍ୟ ପ୍ରୟୋଗ କରିବା ନା ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ, ତେଣୁକରି ଦେଖନ୍ତୁ ଏକ୍ସ ଯଦି 5 ପକେଇବେ ତାହେଲେ କେତେ ହେବ 3×5 କେତେ ନା 15, ତାହେଲେ ଲଗେଇ ଡାଇରେକ୍ଟ ଲେଖିଦେଉଛି ଏଠି କେତେ 15-5y
इज इक्वल टू जीरो के देखे ना माइनस फाइव ए माइनस फाइव ए रखुच्छे फिफ्टीन को आर पट ना कौन हो माइनस फिफ्टी ठीक अच्छे तर ये हम कहींपर कौन ना वाई रूल्य हो वाई इज इक्वल टू माइनस फिफ्टीन डिवाइडेड बै के माइनस फाइव तो कैनसल होते पाँच पंद्रह कटे तीन माइनस फाइव भी कैनसल होगा तो वाई रूल्य आसगला कैसे ना तीन तो पे मैंने ये एक्स रूल्य आसला कैसे पाँच वाई रूल्य आसला तीन तेल आपको पचार कौन कि संख्या दुईट के तो संख्या दुटा कौन नहीं देखे एक्स वाई नहीं थे एक्स रूल्य पाँच वाई रूल्य हो तीन तेल आम आंसर ये कौन कहीपर ना अत्य निर्णय संख्या दुईट के पांच और तीन तो पे मैंने ठीक अच्छे नहीं भूल अच्छे देखीपर के कहला दुईट संख्यार जोगफल आठ कही तो फाइव प्लस थ्री कहला आठ हो ठीक है आउ आप चाहिए भी इक्वेशन वन टू में प्रयोग करके देखीपर तो आप आंसर ठीक अच्छे कि ना तो चलते आम कौन कर नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा तेज चलो पे मैंने नेक्स्ट क्वेश्चन में देखा तो नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाए आपर सात नंबर तो सात नंबर कौन लिखाई ना दुई अंक विशिष्ट संख्यार अंक मान समि दस किंतु अंक गुड़िक स्थान बदल लिखिले उत्पन्न संख्याटी मूल संख्यार दुई गुण एक उणा हुए तेज संख्याटी स्थिर कर संख्या मैंने आम जानचे कौन टेन एक्स प्लस वाई जानचे आम से जिनसे करवा ठीक अच्छे तो लिखा कौन ये तो सल्यूशन कौन लिखा ये प्रथम लिख मन कर संख्याट एक घर अंक आ दस घर अंक के ठीक अच्छे तो लिख कौन ना मन कर दुई अंक विशिष्ट संख्याटी को स्थानीय ना दस को स्थानीय एकक स्थानीय अंकद्वय यथाक्रमे कहते ना एक्स ओ वाई ठीक अच्छे तेज कौन लिखले ना गोटे दुई अंक विशिष्ट संख्यार दस स्थानीय अंक यदि एक्स है एक स्थानीय अंक हूँ वाई तो पे मुझे अलरेडी बुझे सारी जो आम दस स्थान यदि एक्स आ एक घर स्थानीय अंक यदि वाई है तेल संख्या के ठीक अच्छे तेल लिखा कौन अत्य ना संख्या के टेन एक्स प्लस वाई ठीक अच्छे तापर देखले ना कही कौन ना कि अंक गुड़ स्थान बदल लिखले तो पे संख्या यदि एति गला अंक स्थान बदल के लिखिद अंक द्वयर स्थान बदल लिखले कहले ना अंक द्वयर स्थान बदल मैंने वाई को आसो एक्स एक्स को आसो वाई तो लिखा के टेन वाई प्लस एक्स ठीक अच्छे तापर कौन करवा ना ये जी प्रश्न अनुसार कौन कही प्रश्न अनुसार देखो ना प्रश्न अनुसार प्रथम कही ना दुई अंक विशिष्ट संख्यार अंक मान समि के दस तो अंक मान समि मैंने अंक दुटा के एक्स प्लस वाई समि के दस आपको इक्वेशन वन दे दूसरे ना कितु अंक गुड़ स्थान बदल लिखे कौन हो उत्पन्न संख्या मूल संख्यार दुई गुण एक गुण है आम कौन लिखा ना पुनश्च प्रश्न अनुसार कौन हो देखले ना अंक दुर स्थान बदल लिखले तो अंक दुर स्थान बदल लिखले के ना टेन वाई प्लस एक्स तेल अंक दुर स्थान बदल लिखले उत्पन्न संख्या कौटा ये उत्पन्न संख्या कौन हम ना मूल संख्यार दुई गुण एक गुणा हुए तो मूल संख्या आम के जाचे अलरेडी ना टेन एक्स प्लस वाई तो मूल संख्यार दुई गुण रु एक गुणा होता है दुई गुण मान हूँ इंटु टू एक गुणा मान हूँ माइनस वन ठीक अच्छे नेक्स्ट स्टेप कौन कर देखो ना टेन वाई प्लस एक्स इजिकल टू ना मल्टीप्लाए करदे के देखने ना ट्वेंटी एक्स प्लस टू वाई माइनस वन इजिकल टू जीरो ठीक अच्छे तो ये कौन हो देखने ना टेन वाई प्लस एक्स को आम जब सेपटू नहीं जावा तो कौन हो माइनस टेन वाई माइनस एक्स आज गोटा अच्छे सेमती लिखिद प्लस ट्वेंटी एक्स प्लस टू वाई माइनस वन इज इक्वल टू जीरो बुझिपारे तो ये जो टेन वाई प्लस एक्स था सेपट गल कौन माइनस तेणुक माइनस लिखीदे आउ जहाँ थी जमीन को सेमती लिखले तो ये रहा जीरो तेणुक ये जीरो लिखा तो ये के देखे ना ट्वेंटी एक्स माइनस एक्स के नाइंटीन एक्स
माइनस टेन वाई प्लस टू वाई कैसे माइनस एट वाई माइनस वन इक्वल टू जीरो देखे आम कौन कर नेक्स्ट स्टेप आम कर कौन ना 19x माइनस एट वाई इज इक्वल टू कैसे वन कहीं कल एमती ना ये देखते एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू टेन अच्छी तो सी टा कर डाण पट अच्छे आपको भी सेमती सजेक लिखीदे देदेव कैसे ना इक्वेशन तो पे देखे आम ये कौन कले ना वन टाक डाण पट ने कहीं देखते ये इक्वेशन वन कौन अच्छे सीट आप डाण पट अच्छे तेनाली वन टाकूँ डाण पट नहीं लिखे तो कौन करा ना इक्वेशन वन और टू को अपसारण कर तो कमी अपसारण कर देखो ये अच्छी देखो प्लस वाई अच्छे ये माइनस एट वाई अच्छी जदि वाई को सामान करी तेजे मल्टीप्लाई करी ना ये अलरेडी एट अच्छी मुझे ये एट मल्टीप्लाई करदेवि तो कैसे ना एट वाई एट भी एट वाई होगा ठीक अच्छे आम कौन लिखा ना एट इंटु इक्वेशन वन तो इक्वेशन वन एट मल्टीप्लाई कले कैसे ना एट एक्स प्लस एट वाई इज इक्वल टू एटी ठीक अच्छे सेमती इक्वेशन टू रे कैसे मल्टीप्लाई करवा ना वन मल्टीप्लाई करवा ठीक अच्छे वन इंटु इक्वेशन टू ठीक अच्छे तेल इक्वेशन टू टा आप नाइंटीन एक्स माइनस एट वाई इज इक्वल टू वन तो डायरेक्ट जहाँ अच्छे से लिखिदे नाइंटीन एक्स माइनस एट वाई इज इक्वल टू वन तो देखे आम क्या अपसारण करे वाई को अपसारण कर देखे ये प्लस संख्या अच्छी माइनस संख्या अच्छी कौन कले अपसारण हम जोग कले अपसारण हो कौन लिखा जोग कले जोग कले कौन हो देखे नाइंटीन एक्स प्लस एट एक्स के ट्वेंटी सेवेन एक्स प्लस एट वाई माइनस एट वाई कैनसल इज इक्वल टू एट प्लस वन के एट्टी वन तक कौन कर एक्स इज इक्वल टू एट्टी वन डिवाइडेड बै ट्वेंटी तेल एवं ट्वेंटी सेवेन जब एट वाई कैनसल करेंगे कैसे हो थ्री तेल एक्स रूल्य के आसगला ना थ्री तेज नेक्स्ट स्टेप कौन करा ना एक्स रूल्य नहीं इक्वेशन वन कि टू रे प्रयोग कर लिखिदे एक्स रूल्य को इक्वेशन वन प्रयोग कले तेल इक्वेशन वन टा के ना एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू टेन तेल लिखा ये ना एक्स प्लस वाई इज इक्वल टू टेन तेल कौन हो आम एक्स रूल्य जानचे तेणुक पक थ्री प्लस वाई इज इक्वल टू टेन तेल होते ना वाई इज इक्वल टू टेन माइनस थ्री इज इक्वल टू सेवेन तो पे आपर एक्स रूल्य बाहरी गला वाई रूल्य बाहरी गला आम क्वेश्चन में कौन पचार संख्या स्थिर कर संख्याटा के जानचे ना अते संख्या के टेन एक्स प्लस वाई थी तेज कौन करवा टेन इंटु एक्स करवा टेन इंटु एक्स मैंने के टेन इंटु थ्री टेन इंटु थ्री के थर्टी प्लस वाई रूल्य के सेवेन तेल के थर्टी सेवेन तो पे यहाँ आपण मानकर आंसर ठीक अच्छे तो पे देखे आम कौन कले ना आम सात नंबर क्वेश्चन टाक आम कमी संख्या टी स्थिर करें तो पे जदि आपर भिडियो भल लगी आपड़ोट लाइक कर दिंतु आपंग मैंने भिडियो सेयार करते कहीं आप सांग हेल्प जरूरी तो पे आप सांग भी हेल्प करेंगे तो पे जब आप चैनल को प्रथम थर पर आसें तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दिखते और बेल आइकन पर क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दिखे जहाँद्वारा आपने समस्त वीडियो अपडेट्स प्रथम पापर तो पे जी आहरी आपने किसी डाउट रही जाए तो आप स्क्रीन में गोटे व्हाट्सअप नंबर दिखाऊ तो व्हाट्सअप नंबर में आपर कौ विषय में कौन डाउट अच्छे आपत मेसेज करके जनईपर तो पे चलते देखा आप आगामी भिडियो से जत्न निधन्यवाद।